गाइस आज की इस वीडियो में फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस मैं हूं अजमेर, आप देख रहे हैं मी सोना मोबाइल रिपेयरिंग। गाइस देख लीजिए मेरे पास एक रेडमी 5 है, इसका मॉडल नंबर है, देख लीजिए एमआई का फ़ोन है ये। और इसका जो मॉडल नंबर है वो रेडमी 5 है, देख लीजिए एमआई रेडमी 5 है इसका मॉडल नंबर है गाइस। और इसका जो प्रॉब्लम क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसका प्रॉब्लम है ये है गाइस कि इसका जो फ्रंट कैमरा है वो काम नहीं कर रहा है। देख लीजिए मैं आपको कैमरा चालू करके अभी दिखाने वाला हूँ, मैंने कैमरा को ओपन करके आपको दिखाने वाला हूँ। कैमरा जो है वो काम नहीं कर रहा है, हमारा फ्रंट का कैमरा वो ख़राब हो चुका है। तो चलिए गाइस आपको मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो देख लीजिए गाइस मैं कैमरा को ओपन कर चुका हूँ, ये बैक कैमरा का फोटो आपको दिख रहा होगा इस मोबाइल की स्क्रीन पर। और मैं आपको फ्रंट का कैमरा भी चालू करके दिखाने वाला हूँ, देख लीजिए। और यहाँ पर जो है कैमरा एरर का ऑप्शन आ रहा है, देख लीजिए कैमरा एरर लिखा हुआ रहा है, हमारा कैमरा जो है वो काम नहीं कर रहा है फ्रंट वाला। देख लीजिए मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूँगा गाइस, देख लीजिए कैमरा एरर, ठीक है। तो अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके फ़ोन पे भी हो चुका हो या आपके पास कोई सा भी फ़ोन हो, किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, और ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके फ़ोन पे भी है, तो मैं आपको आज की इस वीडियो में आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं, जो कि आप इसको देख करके जो वो अपने हाथों से भी इसे आप चाहे तो ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, ठीक है। देख लीजिए गाइस सबको जो है इस फ़ोन को खोलना पड़ेगा, देख लीजिए ये हमारा बैक कैमरा हो गया गाइस। और फ्रंट कैमरा देख लीजिए एरर आ गया, देख लीजिए हमारा कैमरा जो है वो चालू ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा प्रॉब्लम जो है अधिकतर वाटर डैमेज की वजह से होता है। अगर आपका फ़ोन जो है वो पानी में कभी गिर चुका हो तो ऐसा प्रॉब्लम अधिकतर आता है, ठीक है। तो देख लीजिए गाइस आपको सिम ट्रे को बाहर निकाल लेना है मोबाइल फ़ोन को खोलने से पहले। तो यहाँ पर मैं सिम ट्रे को निकाल लिया हूँ बाहर। और सिम ट्रे निकालने के बाद आपको जो है बैक पैनल को भी खोल लेना है। और बैक पैनल खोलने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताने वाला हूँ किस तरह से आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। तो देख लीजिए गाइस मैं यहाँ पर बैक पैनल को खोल रहा हूँ। आप इसे इजीली तरीके से बैक पैनल को खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बैक पैनल खोलने के बाद गाइस आपको जो जितना भी स्क्रू आपको दिख रहा है पीसीबी के ऊपर में, तो सारे स्क्रू को भी आपको निकाल लेना है, नहीं खोल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सारे स्क्रू को खोल देते हैं गाइस, देख लीजिए सारे स्क्रू को मैं यहाँ से निकाल रहा हूँ। तो आपको भी सारा स्क्रू को जो खोल लेना है। खोलने के बाद गाइस मैं आपको आगे का प्रोसेस बताने वाला हूँ किस तरह से आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपका कैमरा जो वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। अगर आपको किसी भी चीज़ की प्राइस की जानकारी लेनी हो, होलसेल प्राइस, बैटरीज या फिर डिस्प्ले टच या फिर रिंगर माइक, ऐसी कुछ भी आपको प्राइस की जानकारी लेनी हो मोबाइल से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको चैनल अबाउट पर मिल जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा सही आप ये आपको खोल लेना है। और खोलने के बाद गाइस देख लीजिए ये फ़ोन जो है वाटर डैमेज हो चुका है इस फ़ोन पर। तो आपको पहले पीसीबी को जो अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना, मतलब कर लेना है। तो आपको सारा चीज़ को जो आपको यहाँ से निकाल लेना गाइस। देख लीजिए हमारा बैटरी का कनेक्शन हो चुका है या फिर डिस्प्ले का कनेक्शन है, सारी चीज़ को आपको खोल लेना है। बहुत ईजी है, आप इसे चाहे तो अपने हाथों से भी कर सकते हैं। और ये हमारा जो देख लीजिए वॉल्यूम अप डाउन को जो कनेक्शन है उसको भी आपको यहाँ से खोल लेना है। ये एंटीना वायर है हमारा, इसको भी आपको यहाँ से निकाल लेना है, ठीक है। तो आपको सारा चीज़ को जो है से निकाल लेना है और आपको पीसीबी को जो है मोबाइल फ़ोन से बाहर निकाल लेना है। तो देख लीजिए गाइस मैं यहाँ पे पीसीबी को जो है निकाल रहा हूँ मोबाइल फ़ोन से बाहर। और पीसीबी निकालने के बाद गाइस मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। देख लीजिए हमारा कैमरा है बैक कैमरा, तो उसका कनेक्टर को भी आपको निकाल लेना है। तो देख लीजिए गाइस यहाँ पर मैं पीसीबी को निकाल रहा हूँ। और पीसीबी निकालने के बाद आपको पीसीबी को पहले जो काम है गाइस नंबर 1 काम जो वो आपको क्लीन करना है पीसीबी को, ठीक है। थिनर या फिर आप पेट्रोल की मदद से भी इसको आप वॉश कर सकते हैं, साफ कर सकते हैं पीसीबी को, कोई दिक्कत नहीं है। बट आपका कैमरा पे नहीं जाना चाहिए, किसी भी तरह का लिक्विड नहीं जाना चाहिए, नहीं तो आपका कैमरा जो है फिर सही नहीं होगा, वो जड़ से ही ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो आपको किसी भी तरह का आपको लिक्विड या फिर कोई तेल का जो आप प्रयोग कर रहे हैं पेट्रोल का या फिर थिनर का, वो कैमरे के अंदर में या फिर सेंसर के अंदर में नहीं जाना चाहिए। तो देख लीजिए गाइस आपको मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा। देख लीजिए हमारा बैक का जो कैमरा है इसमें जो है यहाँ पर कार्बन जम चुका है, नहीं इसमें वाटर डैमेज होने के बाद वजह से जो कार्बन सा जम चुका है। तो आपको क्लीन कर लेना अच्छे तरीके से, तो आपका प्रॉब्लम जो है वो सोल्व हो जाएगा। ये हमारा बैक कैमरा है तो ऐसे भी वो वर्क कर रहा था, लेकिन हमारा फ्रंट वाला कैमरा जो वर्क नहीं कर रहा था। देख लीजिए गाइस ये हमारा फ्रंट का कैमरा है, देख लीजिए। तो उसको आपको यहाँ से जो है देख लीजिए हमारा फ्रंट कैमरा है गाइस, उसको आपको इस तरह से खोल लेना है। और खोलने के बाद गाइस आपको यहाँ पे थोड़ा सा वॉश कर लेना है, यानी क्लीन कर लेना किसी लिक्विड से। तो यहाँ पर मैं पेट्रोल की मदद से जो है इसको वॉश कर रहा हूँ गाइस, क्योंकि हम पेट्रोल ही यूज करता हूँ, थिनर यूज नहीं करता हूँ। तो आप चाहे तो थिनर की मदद से भी इसी यूज कर सकते हैं। थिनर सबसे अच्छा होता है मोबाइल पीसीबी को क्लीन करने के लिए, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं इसको क्लीन कर रहा हूँ, मतलब क्लीन कर रहा हूँ अच्छी तरीके से। और आपको ध्यान रखना गैस कि आपको कोई तरह का लिक्विड जो कैमरे के अंदर में लेंस में नहीं जाना चाहिए। तो देख लीजिए आपको जो थोड़ा सा IC को भी क्लीन कर लेना है, क्योंकि वाटर डैमेज होने के बाद कहाँ कहाँ जो कार्बन जम जाता है कोई बताने का कोई रास्ता नहीं होता गैस। जहाँ में वहाँ में जो है वो शॉर्ट सर्किट जो है हल्का सा होता है और वो कार्बन जम जाता है हमारे पार्ट्स में, ठीक है। रजिस्ट्रेशन या फिर देख लीजिए रजिस्टर या फिर कैपेसिटर जो है गैस, वहाँ पर अधिकतर जो है कार्बन जमता है हमारे फ़ोन पर। तो सारे चीज़ को आपको अच्छे तरह से क्लीन कर लेना। देख लीजिए मैं यहाँ पर जो कनेक्टर को कनेक्ट कर दिया हूँ, कैमरा को लगा लिया हूँ फिर से, ठीक है। और लगाने के बाद आपको फिर से अच्छी तरह से आपको क्लीन कर लेना है, जिसकी मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। थोड़ा सा आपको सावधानी से करना गैस। देख लीजिए हमारा फ्रंट का कैमरा था, उसको मैं कनेक्ट कर लिया हूँ। कनेक्ट करने के बाद अब मैं PCB को जो है लगा कर चेक करने वाला हूँ। ये छोटा सा ट्रिक था, आप चाहे इसे आजमा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं अगर कैमरा एरर का प्रॉब्लम अगर आपके फ़ोन पे आता है तो, ठीक है। तो देख लीजिए गैस अब मैं जो है इसको कनेक्ट कर रहा हूँ, बैटरी को लगा लेंगे और यहाँ पर मैं डिस्प्ले का जो पत्ता होता है उसको भी यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सारे चीज़ को आपको कनेक्ट कर लेना है, जैसे जैसे आप खोले तो वैसे आपको फिर से लगा लेना है। और लगाने के बाद गैस आपको फ़ोन को जो है चालू करके एक बार चेक कर लेना है कि हमारा फ़ोन जो है वो वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, तो आपको चेक करना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं PCB को यहाँ पर लगा रहा हूँ और यहाँ हमारा कैमरा है, बैक कैमरा देख लीजिए गैस, PCB हमारा बैठ नहीं रहा है इस कैमरे की वजह मतलब वजह से। तो आपको इस कैमरा को जो है हम यहाँ से जो इसको निकाल लिया हूँ। देख लीजिए गैस कैमरे का जो ग्रावट होता है उसको हम ऐसा निकाल लिया हूँ। निकालने के बाद में PCB को जो है अच्छी तरीके से यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए गैस यहाँ पर जो है मैं सारी चीज़ जो है कनेक्ट कर रहा हूँ और कनेक्ट करने के बाद जो है थोड़ा सा यहाँ पर समय लग सकता है गैस, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखते हुए काम को करना ताकि कोई चीज़ आपको नुकसान ना हो। देख लीजिए मैं यहाँ पर देख लीजिए सारी चीज़ को यहाँ पर लगा दिया हूँ, बैटरी कनेक्टर को भी लगा दिया हूँ और हमारा जो CC बोर्ड का जो कनेक्शन होता है गैस उसको भी लगा दिया हूँ और ये हमारा कैमरा भी लगा दिया हूँ। ये मैं सारी चीज़ को यहाँ पर कनेक्ट कर लिया हूँ, ठीक है। अरे एंटीना वायर के भी आपको यहाँ पर लगा लेना है ये बैटरी का कनेक्शन। तो सारी चीज़ को आपको करने के बाद गैस देख लीजिए एक काम बचा आपका। देख लीजिए हमारे जो पावर ऑन ऑफ का जो पत्ता होता है गैस उसको भी आपको लगा लेना है। और लगाने के बाद यहाँ पर मैं भी एक बार चेक करके देखने वाला है गैस कि हमारा जो कैमरा जो है वो वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो देख लीजिए वर्क करना चाहिए 100%, क्योंकि जो कैमरा एरर का जो प्रॉब्लम है गैस वो वाटर डैमेज की वजह से होता है या फिर कभी कभार क्या होता है कि कैमरा फ़ोन जो है हाथ से गिरने के बाद जो है कैमरा कभी लूज हो जाता है, ठीक है। कनेक्टर से जो कैमरा का जो पत्थर होता है वो लूज होने की वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम आपके फ़ोन पे आ सकता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहे तो इसे घर पे भी आजमा सकते हैं, ऐसे घर पे भी आप चाहे तो इसे ठीक कर सकते हैं। तो देख लीजिएगा फ़ोन थोड़ा सा चालू होने में थोड़ा सा समय लग जाता है यहाँ पर, ठीक है। देख लीजिए MI का लोगो भी आ चुका है हमारे डिस्प्ले पर फ़ोन का। और यहाँ पर जो है मैं अभी आपको चेक करके दिखाने वाला हूँ कि हमारा कैमरा जो है वो काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए गाइस। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और इसी तरह का वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इसी तरह का वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो गाइस देख लीजिए हमारा बैक कैमरा जो चालू हो चुका है। अब मैं फ्रंट का कैमरा ला करके देखते हैं कि वो हो रहा है या फिर नहीं हो, वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो देख लीजिए गाइस हमारा जो फ्रंट का जो कैमरा था वो पता नहीं क्या हो, देखते हैं मोबाइल शायद हैंग हो चुका है। तो देख लीजिए गाइस हमारा जो फ्रंट का जो कैमरा है वो आ चुका है हमारे फ़ोन पर। तो देख लीजिए हमारा बैक कैमरा थोड़ा सा मोबाइल इसका जो है सोलो काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, वो सही हो जाएगा। तो देख लीजिए गाइस ये फिर हम लाए फ्रंट का कैमरा। तो देख लीजिए फ्रंट कैमरा पर जो है हमारा देख लीजिए फ़ोटो शायद आपको दिख रहा होगा हमारा, और ऊपर में हमारे फ़ोन पे जो वीडियो शूट हो रहा है, ठीक है। तो देख लीजिए गाइस आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया गाइस, तो लाइक करना शेयर करना। तो चलिए मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द फिर आपसे मुलाकात होगी।